आखिर इस संविदा कर्मी की मौत का जिम्मेदार कौन? कर्मचारी की लापरवाही से हाईटेंशन लाइन की चपेट में आने से संविदा कर्मी की मौत। संविदा समाप्ति के बाद विभागीय अधिकारी बिना सुरक्षा उपकरण के करवा रहे हैं कर्मियों से काम। विद्युत विभाग के अधिकारियों की बड़ी लापरवाही उजागर। ललितपुर विद्युत विभाग के कर्मचारियों की लापरवाही के चलते एक संविदा कर्मी लाइनमैन हाईटेंशन लाइन की चपेट में आने से घटनास्थल पर ही काल के गाल में समा गया। संविदा कर्मी की मौत से विद्युत विभाग के अधिकारियों की भी बड़ी लापरवाही उजागर हुई है। मिली जानकारी के अनुसार थाना जखोरा के स्थानीय कस्बा निवासी 28 वर्षीय भागीरथ कुशवाहा उर्फ बंसी पुत्र कमोदी कुशवाहा 33 केवीए पावर हाउस जखोरा पर संविदा कर्मी के रूप में तैनात था। गुरुवार की रात वह पावर हाउस में नाइट ड्यूटी कर रहा था और शुक्रवार की सुबह उसे पावर हाउस पर तैनात जेई उमेश चंद्र ने ग्राम जमोरा लाइट सुधारने के लिए भेज दिया। क्या नाम है आपका? करने से पहले नियमानुसार क्या कहाँ के निवासी? करवाया गया, जिसकी इनकी अच्छा, अभी आप लोग कहाँ कार्यरत हो? हाई टेंशन लाइन बंद करने के बाद संविदा कर्मी विद्युत पोल पर लाइट सुधारने के लिए चल गया। जिस समय वह विद्युत पोल अच्छा, आप लोगों में कौन काम करवा रहा है इस समय? तैनात एसएसओ अशोक कौशिक ने हाई टेंशन विद्युत लाइन को चालू कर दिया, जिससे संविदा कर्मी उसकी चपेट में आ गया। आप लोगों की जो संविदा कंपनी थी उसकी संविदा कब खत्म हुई? हाई टेंशन लाइन की चपेट में और अभी आप काम कर रहे हैं, किस बिहाफ पे काम कर रहे हैं वहाँ विद्युत विभाग में? के 3 बच्चे हैं। उसकी मौत के बाद परिवार पर रोटी GSB से काम कर रहे हैं। आज आप लोगों को काम करते समय कोई सुरक्षा टूल किट दी जाती है? दस्ताने हैं, हेलमेट है, जूते हैं। विभाग के अधिकारियों की बड़ी लापरवाही। ये कभी आपको मिला है? मिली जानकारी पहले मिला है, उस बार साथ में कर्मियों की तैनाती विद्युत विभाग ने कुछ उपलब्ध नहीं करा। अभी जो हादसा हुआ है, ये आपका जो संविदा कर्मी 2019 के समाप्त हुई है, किस कारण हुई और क्या मामला था? इसके बाद विद्युत विभाग के आला अधिकारियों द्वारा फिर से कार्यरत संविदा कर्मियों से भी बिना किसी सुरक्षा उपकरण दिए काम करवाया जा रहा है, जिससे लगातार घटनाएं हो रही हैं। इस मामले में सबसे बड़ा सवाल यही है कि आखिर इस संविदा कर्मी की मौत किसकी गलती मानती है? संविदा कर्मी की मौत के बाद अब उसके परिवार के भरण